Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we are going to discuss the second part of chapter 6, Gathering Performance Information. اس میں ہم نے یہ چیزیں اوور ویو کر لی تھیں، پر اس کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. ہو شوڈ پرووائڈ پرفارمنس انفارمیشن، کہ ایک امپلائی کی پرفارمنس کے بارے میں انفارمیشن کون دے گا. سب سے پہلے وہ لوگ جن کے پاس ڈائریکٹ نالج آف امپلائی ہو، مطلب جو ڈائریکٹلی ریلیٹ کرتے ہوں امپلائی کی پرفارمنس کے ساتھ. تو یہ ویری کرتا ہے فرام آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن، پر بیسٹ جو ہمارے پاس چھ ایسے سورسز ہیں جو انفارمیشن پرووائڈ کر سکتے ہیں ریگارڈنگ دا امپلائی. سب سے پہلے سپروائزرز، جو ٹریڈیشنل وے آف پرفارمنس اپریزل تھا، تو اس میں جو ہے سپروائزرز ہی جو ہے پرفارمنسز دیکھتے تھے، اوور ویو کرتے تھے، اور وہی جو ہے پرفارمنس کے بارے میں انفارمیشن یا اوور ویو کرتے تھے. اب پرفارمنس مینجمنٹ میں جو دوسرے جو آپ کے پاس سورسز ہیں فار انفارمیشن، ان میں آتے ہیں پیئرز. پیئرز مینس آپ کے کلیگز جو آپ کے ساتھ کام کرتے ہیں، یا جو آپ کی سیم ہیرارکی میں آتے ہوں وہ آپ کے ریگارڈنگ انفارمیشن دیں. سب آرڈینیٹس جو آپ کے انڈر کام کر رہے ہوں وہ آپ کی پرفارمنس کے بارے میں انفارمیشن دیں. سیلف اپریزل، سیلف آپ اپنے پرفارمنسز کو ایویلیویٹ کریں. اور ففتھ جو ہے کسٹمرز. تو یہ ہولسٹک اپروچ ہے. بیسکلی آپ ویریس سورسز سے انفارمیشنز پرفارمنس کے ریگارڈنگ گیدر کرتے ہیں اور ان کے بیسس پہ جو ہے ایویلیویٹ کرتے ہیں ویدر ایک انڈیویجول کی پرفارمنسز افیکٹو تھی کہ نہیں تھی. یہ پانچ سورسز ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ ایک جن سے ہم ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں ریگارڈنگ دا پرفارمنسز آف امپلائیز، اور اس کے بیسس پہ ایویلیویٹ کرتے ہیں کہ ویدر ایک امپلائی کی پرفارمنسز افیکٹو تھی کہ نہیں تھی. یہ بیسکلی پانچ سورسز ہیں. آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن ویری کرتی ہے. آرگنائزیشن بیسکلی ٹریڈیشنل وے کیا ہے، سپروائزرز ایویلیویٹ کرتے ہیں انڈیویجول امپلائی کی پرفارمنسز کو. پر آرگنائزیشنز اب کیا کرتی ہیں کہ وہ دو تین سورسز کے بیسس پہ ایویلیویٹ کرتی ہیں پرفارمنسز کو، اور اس کے بیسس پہ جو ایویلیویٹ کرتی ہیں. تو اس میں ایشو کیا آتا ہے کہ جو ہے ایک کنفلکٹ آ جاتا ہے کہ سپروائزر نے افیکٹولی جو ہے ایک امپلائی کی پرفارمنسز کو ایویلیویٹ کیا، یا اس کی پرفارمنسز مطلب اس کو کنسیڈر کیا کہ ہی واز اے گڈ پرفارمر، پر ایک کسٹمر نے کیا جو ہے ایویلیویٹ کیا کہ اس کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے. تو ویریس کرائیٹیریاز ہیں. یہ ایشوز کیا آئیں گے ان کو بھی ہم جو ہے آگے جا کے ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ سپروائزر کے جو سورس آف انفارمیشن ہے اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں، ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں، ایشوز آگے کیا آئیں گے ان کو ڈسکس کر لیں گے. سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سپروائزر کو. سپروائزر سے ڈیٹا کلیکٹ کرتے وقت سب سے پہلے ایڈوانٹیج کیا ہے، بیسٹ پوزیشن ٹو ایویلیویٹ پرفارمنس ورسز اسٹریٹجک گول. بیسکلی پرفارمنس مینجمنٹ لنک کرتی ہے آرگنائزیشنل گول کے ساتھ یا اسٹریٹجک گول کے ساتھ. آرگنائزیشنل گولس کیا ہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کا سپروائزر افیکٹولی جانتا ہے کہ آرگنائزیشن نے کیا اچیو کرنا تھا اور انڈیویجول پرفارمنسز کیا رہیں، ان کو الائن کرتے ہوئے جو ہے ایویلیویٹ کرے گا کہ ویدر ایک انڈیویجول پرفارمنس کی پرفارمنس افیکٹو تھی کہ نہیں تھی. سیکنڈ، میک ڈیسیشنز اباؤٹ ریوارڈز. بیسکلی پرفارمنس مینجمنٹ جو ہے آپ کا 70-80% ریلیٹ کرتی ہے ریوارڈز کے ساتھ. تو آپ کا ایک سپروائزر افیکٹولی ایویلیویٹ کر سکتا ہے کہ ایک انڈیویجول کی پرفارمنس کیا رہی اور کیا ریوارڈ اس کو دینا ہے ایک امپلائی کو بیسڈ آن ہز اور ہر پرفارمنسز. تو یہ اس کے ایڈوانٹیجز ہیں اگر ہم جو ہے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں فرام سپروائزرز. اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلا ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے، سپروائزر مے ناٹ بی ایبل ٹو ڈائریکٹلی آبزرو پرفارمنسز. اب جو یہ ماڈرن پرفارمنس مینجمنٹ سسٹم آیا ہے، بیسکلی اس کی وجہ کیا تھی کہ ہر انڈیویجول امپلائی کی پرفارمنسز کو ڈائریکٹلی سپروائزر نہیں دیکھ رہا ہوتا. تو اس کے لیے کیا ہے، پیئر سے ڈیٹا کلیکٹ کریں، ان کے جو ہے سب آرڈینیٹ سے کلیکٹ کریں، یا کسٹمر سے کلیکٹ کریں، یا انڈیویجول سیلف اپریزل سیلف ایویلیویٹ کرے اپنی پرفارمنسز کو. تو کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ سپروائزر ہر کسی کی پرفارمنسز کو دیکھ نہیں رہا ہوتا، ان کو آبزرو نہیں کر رہا ہوتا. تو اس کی وجہ سے ایشو آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے مے بی بائسنس آ سکتی ہے. بائسنس ہو سکتی ہے، ڈسکرمنیشن ہو سکتی ہے، فیورٹزم ہو سکتی ہے، یا جو ہم نے پہلے انفلیشن کے سپروائزر جو ہے سب کو ہائی مارک کریں یا ڈیفلیشن اسٹرکٹلی مارک کریں، تو یہ جو ہے ایشوز آ سکتے ہیں.
दूसरा एवेल्यूशन में भी बायस्ड, कि एक सुपरवाइज़र बायस हो सकता है, उसके कुछ फेवरेट एम्प्लाइज हो सकते हैं और कुछ उनके उसके उनको जो है हाई उनकी परफॉर्मेंसेस को ज़्यादा एवेल्यूएट करे और दूसरे को कम करे, तो ये इश्यूज़ आते हैं एक सुपरवाइज़र की परफॉर्मेंसेस में। तो बेसिकली ये ट्रेडिशनल टूल है कि जिसके थ्रू हम डेटा कलेक्ट करते हैं। सेकंड हम देख लेते हैं पीयर्स। बेसिकली पीयर्स क्या है, आपके कलीग्स हैं। सबसे पहला एडवांटेज क्या है कि वो टीम वर्क को असेस कर रहे होते हैं कि वेदर एक एम्प्लाई एक टीम वर्क में अफेक्टिवली काम करता है कि नहीं करता। अगर अफेक्टिवली काम करता है तो उसको उसके हिसाब से एवेल्यूएट करेंगे। तो जब भी एक ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड ऑन टीम वर्क एवेल्यूएट कर रही होगी किसी की परफॉर्मेंसेस को, तो पीयर्स आर द बेस्ट सोर्सेज फॉर कलेक्टिंग द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द एम्प्लाइज परफॉर्मेंस। इसके डिसएडवांटेजेस क्या हो सकते हैं, पॉसिबल फ्रेंडशिप बायस, कि अगर मुझसे कहा जाए कि मैं किसी की परफॉर्मेंस को एवेल्यूएट करूं, अगर वो उसके साथ मेरा फ्रेंड उसके साथ मेरी फ्रेंडशिप है, अच्छे रिलेशन हैं, तो मैं बेसिकली बायस हो जाऊंगा, तो ये इशू क्रिएट हो जाएगा। मे बी डिस्क्रिमिनेटिंग, इस भी बायसनेस की वजह से डिस्क्रिमिनेशन भी आ सकती है बेस्ड ऑन रेस, रिलीजन, कल्चर, तो ये इश्यूज़ आ सकते हैं जिसकी वजह से पीयर्स से डेटा कलेक्ट करने का डिसएडवांटेज भी हो सकता है। पर ऑर्गेनाइजेशन अगर टीम वर्क्स पे काम कर रही है, बेस्ड ऑन टीम रोल्स हैं, तो तब जो है पीयर्स आपके पास अफेक्टिवली इवेल्यूएट करेंगे इंडिविजुअल एम्प्लाई की परफॉर्मेंसेस को, तो उसमें ये बायसनेस और डिस्क्रिमिनेशन के इशू आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास थर्ड सोर्स है सबऑर्डिनेट्स। सबऑर्डिनेट्स बेसिकली इज़ द मॉडर्न टाइप टू इवेल्यूएट द परफॉर्मेंसेज ऑफ सुपरवाइजर। सबऑर्डिनेट किसकी परफॉर्मेंसेज को देखेगा, सुपरवाइजर्स को। तो इसके एडवांटेज क्या है, एक्यूरेट व्हेन यूज्ड फॉर द डेवलपमेंटल पर्पस। अगर हम सुपरवाइजर्स की परफॉर्मेंसेज को इम्प्रूव करना चाहते हैं, इन्हेंस करना चाहते हैं, तो उस टाइम उसकी डिवेलपमेंट के पर्पस के लिए एक्यूरेट होगा। बेसिकली अगर मैं अपने सुपरवाइजर के बारे में रिमार्क्स दूँ, तो वो जो है अगर उसकी इन द फ्यूचर डेवलपमेंटल पर्पस के लिए यूज़ होते हैं तो अफेक्टिव होंगे। सेकंड, गुड पोजीशन टू असेस सम कॉम्पिटेंसीज। अब मेरे सुपरवाइज़र के पास कॉम्पिटेंसीज क्या हैं, उनको मैं अफेक्टिवली इवेल्यूएट करता हूँ, वेदर ही एम्पावर एम्प्लाइज, ही डेलीगेट्स अथॉरिटी, किस तरह जो है एम्प्लॉयज़ के साथ बिहेव करता है, टीम वर्क उसका किस तरह है, तो मैं बेसिकली अफेक्टिव पोजीशन पे होऊंगा कि अपने सुपरवाइज़र की परफॉर्मेंसेस को एवेल्यूएट कर सकूं। इसके डिसएडवांटेजेस क्या होंगे, इन्फ्लेटेड व्हेन यूज्ड फॉर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पस। अगर लेट्स सपोज मेरी एवोल्यूशन के बेसिस पे सुपरवाइज़र को रिवार्ड्स दिए जाएंगे या उसकी परफॉर्मेंसेस को एवेल्यूएट किया जाएगा, तो मैं क्या करूंगा कि उसकी परफॉर्मेंसेस अफेक्टिव लिखूंगा, उसको हाई रेटिंग दूंगा। इन्फ्लेटेड मींस हाई रेटिंग या इन्फ्लेशन या मतलब लीनियंसी देना, कि मैं उसकी मार्किंग अफेक्टिवली करूंगा ताकि आगे जाके मेरे लिए कोई इश्यूज क्रिएट ना हो। दूसरा, मे फेयर रिटेलिटेशन। अगर मैंने उसकी परफॉर्मेंसेस को डिफ्लेट या जो है उसकी परफॉर्मेंसेस को कम एवेल्यूएट किया, तो उसकी वजह से एक इशू आएगा कि मेरा सुपरवाइज़र मेरे साथ अफेक्टिवली बिहेव ना करे। तो इसके लिए ऑर्गेनाइजेशन ने क्या करना है, कॉन्फिडेंशियलिटी इज़ द की फॉर सक्सेस ऑफ दिस टाइप ऑफ सोर्स। के ऑर्गेनाइजेशन क्या करे कि अगर मैंने एवेल्यूएट कर किया है सुपरवाइज़र को, तो उसको कॉन्फिडेंशियल रखे ताकि रिटेलिटेशन का इशू ना आए या इन्फ्लेशन का इशू ना आए कि मैं उसकी परफॉर्मेंसेस को ज़्यादा एवेल्यूएट करूं। तो ये भी जो है अफेक्टिव हो सकता है अगर ऑर्गेनाइजेशन में सुपरवाइज़र है और उसके अबव कोई और उसकी परफॉर्मेंसेस को असिस नहीं कर रहा, तो सबऑर्डिनेट्स आर द रियल सोर्स टू एवेल्यूएट द परफॉर्मेंसेस ऑफ देयर सुपरवाइजर्स। फोर्थ, सेल्फ अप्रेजल। बेसिकली मैं अपनी परफॉर्मेंसेस को किस तरह एवेल्यूएट करूं, मैं उसके रिगार्डिंग क्या इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो सबसे पहला एडवांटेज क्या है, इंक्रीज्ड एक्सेप्टेंस ऑफ डिसीजन। मैंने खुद एवेल्यूएट किया अपनी परफॉर्मेंसेस को, तो मैं उस पर एग्री करूंगा कि मैंने खुद अपनी परफॉर्मेंस एवेल्यूएट की है, तो मैं आई विल एग्री कि जो है ये अफेक्टिव है। वरना इशू क्या होता है, जब भी सुपरवाइज़र एवेल्यूएट करता है परफॉर्मेंस में, तो डिस्क्रिमिनेशन आती है या एम्प्लॉइज एक्सेप्ट नहीं करते उसको, तो ये जो है एडवांटेज है इसका। दूसरा, सेकंड, डिक्रीज डिफेंसिवनेस ड्यूरिंग अप्रेजल इंटरव्यू। जो पहले अप्रेजल इंटरव्यू डिस्कस हुए थे, तो उसमें जो है एम्प्लाई ने खुद अपनी परफॉर्मेंसेस को एवेल्यूएट किया है, तो वो जो है उसमें कोई जो है इश्यूज क्रिएट नहीं करेगा, वो जो है
अगर अफेक्टिवली अपनी परफॉर्मेंसेस को एवेल्यूएट करता है तो उसमें कोई इश्यू नहीं आएंगे ड्यूरिंग द अप्रेजल इंटरव्यू. थर्ड, गुड पोजीशन टू ट्रैक एक्टिविटीज़ ड्यूरिंग रिव्यू पीरियड. अगर एक एम्प्लाई को पता है कि मैंने अपनी खुद एवेल्यूएशन करनी है तो वो बेसिकली देखेगा कि कौन कौन से क्राइटेरियाज़ हैं जो मैंने अफेक्टिवली परफॉर्म करने हैं. तो बेसिकली उसकी जो ट्रैकिंग होगी उसको अफेक्टिवली करेगा. अगर मुझे पता हो कि एक साल के बाद मेरे ये जो है क्राइटेरियाज़ चेक होंगे और मैंने खुद एवेल्यूएट करने हैं, तो वो उसको कोशिश करेगा कि अफेक्टिवली और पॉजिटिवली उनको परफॉर्म करे. और इसका डिसएडवांटेज क्या होता है, मे बी मोर लीनियंट एंड बायस्ड. अगर मुझे खुद कहा जाए कि मैं अपनी परफॉर्मेंसेस को देखूं, तो समटाइम्स ये होगा कि मैं अपने आप को ज़्यादा मार्क करूंगा, हाई मार्किंग करूंगा, या जो है उसमें इन्फ्लेशन लीनियंसी को हम इन्फ्लेशन भी कहते हैं, और बायस भी हो जाऊंगा कि मैं अब मेरी परफॉर्मेंस अफेक्टिव हो ताकि मेरा रिवार्ड भी जो है अच्छा है. तो ये इशू इसमें आता है. फिफ्थ इज़ कस्टमर्स. जिस ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपके एम्प्लॉयज़ के साथ कस्टमर इंट्रैक्शन ज़्यादा है, तो वहाँ पे जो है ऑर्गेनाइजेशंस मॉडर्न परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम में क्या करती हैं, कस्टमर से फीडबैक लेती हैं कि वेदर एक एम्प्लॉय अफेक्टिवली परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा. तो इसके एडवांटेजेस क्या हैं, एम्प्लॉय बिकम मोर फोकस्ड ऑन मीटिंग कस्टमर एक्सपेक्टेशंस. अब बेसिकली सर्विस इंडस्ट्री में अगर इसकी बात करें तो सर्विस इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा कस्टमर इंट्रैक्शन होती है. तो इसमें जो है सबसे पहला पॉइंट क्या आएगा कि एम्प्लॉय की कोशिश होगी कि वो कस्टमर एक्सपेक्टेशंस को मीट या एक्सीड करे, कि कस्टमर्स के साथ उसकी जो है बिहेवियर उसका अच्छा होगा, कम्युनिकेट पॉजिटिवली करेगा, तो इसका जो है आगे जाके एक एम्प्लॉय को फ़ायदा होगा. जैसे हम कॉल सेंटर्स की बात करें तो कॉल सेंटर्स पर जिस तरह लास्ट में एक आती है कि आप जो है अगर इस कॉल से सेटिस्फाइड हैं तो उस तरह रैंक करें, उसको उस हिसाब से पॉइंट आउट करें. तो बेसिकली इसका क्या है कि ये कॉल सेंटर्स परफॉर्मेंस को इवेल्यूएट करते हैं एम्प्लॉयज़ को बेस्ड ऑन द रेटिंग्स जो हम उनको देते हैं. या हम करीम की बात करें तो करीम में जो हम रेटिंग्स देते हैं तो बेसिकली वो कस्टमर फीडबैक है और इसी के बेसिस पे इवेल्यूएट होती है आगे जाके एक एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस. डिसएडवांटेज क्या है कि टाइम कंज्यूमिंग है कि आप कस्टमर से फीडबैक लें, आपके पास ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज़ मौजूद हैं, आपके पीयर्स भी मौजूद हैं, सबऑर्डिनेट्स भी मौजूद हैं, तो आप कस्टमर से जब फीडबैक लेंगे तो ये टाइम कंज्यूमिंग भी होगा और मनी या एक्सपेंसेस भी आपको इनकर होंगे. इनके एक्सपेंसेस होंगे, अगर आप कोई पोर्टल बनाते हैं तो उसका भी एक्सपेंस होगा आपको. तो बेसिकली ये जो है इसका एक्सपेंस है, एक्सपेंसिव है. पर अगर ऑर्गेनाइजेशन कस्टमर ओरिएंटेड है और सर्विस इंडस्ट्री में है या सेल्स इंडस्ट्री में है, तो कस्टमर्स आर द गुड सोर्स फॉर प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द एम्प्लॉयज़. तो ये जो है सोर्सेज थे जो इवेल्यूएट करते हैं. अब आता है डिसएग्रीमेंट अक्रॉस सोर्सेज. अगर ऑर्गेनाइजेशन 2-3 सोर्सेज यूज़ कर रही है, सुपरवाइज़र, कस्टमर्स, पीयर्स, तो इनमें जो है डिसएग्रीमेंट भी आ सकता है और इस डिसएग्रीमेंट को एक्सपेक्ट करना है कि जो है अगर आपका सुपरवाइज़र अफेक्टिवली मेरी परफॉर्मेंसेस को अफेक्टिवली जो है देखता है कि मैं आई एम अ गुड परफॉर्मर, पर समटाइम्स कस्टमर जो है देगा कि आई एम अ वर्स परफॉर्मर बेस्ड ऑन हिज एक्सपेक्टेशंस, तो उसका जो है डिस्क्रिमिनेशन आ सकती है. इंश्योर एम्प्लॉय रिसीव्स फीडबैक बाय सोर्स. इसका फ़ायदा क्या होगा कि जो है एक एम्प्लॉय को फीडबैक मिलेगा टू इम्प्रूव हिज आर हर परफॉर्मेंसेस. थर्ड, असाइन डिफरेंशियल वेट्स टू स्कोर बाय सोर्स डिपेंडिंग ऑन द इम्पॉर्टेंस. बेसिकली अगर सबसे अफेक्टिव आपका सुपरवाइज़र है तो उसके जो है वेटेजेस को डिफरेंट रखें फ्रॉम द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द कस्टमर्स या पीयर्स. तो इनकी इम्पॉर्टेंस को देखते हुए उनकी वेटेजेस को डिफरेंट रखें और उनके बेसिस पे एवेल्यूएट करें कि वेदर एक एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस अफेक्टिव है कि नहीं है. तो ये जो है बेसिकली सोर्सेज थे इंफॉर्मेशन के, आपके सबसे पहले सुपरवाइज़र्स, आपके सबऑर्डिनेट्स, आपके पीयर्स, आपके कस्टमर्स, आपके कस्टमर्स, सेल्फ अप्रेजल, आप खुद एवेल्यूएट करते हैं परफॉर्मेंस को, इनमें डिसएग्रीमेंट भी आएंगी, ऑर्गेनाइजेशन उनको एक्सपेक्ट करे और उनके लिए क्या करे, डिफरेंट वेटेजेस असाइन करे डिपेंडिंग ऑन देयर इम्पोर्टेंस, और उस उन इंफॉर्मेशन से जो है फीडबैक प्रोवाइड करे एम्प्लॉय को और उनसे फीडबैक भी ले एम्प्लॉय से
कि ताकि उनकी परफॉर्मेंसेस इम्प्रूव हों. अ मॉडल ऑफ रेटर मोटिवेशन, बेसिकली रेटर जो आपकी परफॉर्मेंसेस को एवेल्यूएट कर रहा है उसके जो है उसका मॉडल बताया गया है कि जो है किस तरह एक एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को एवेल्यूएट करना है. जो रेटर है, बेसिकली जो एवेल्यूएटर है वो उसको हम कहते हैं कि रेटर, कि वो किस तरह एवेल्यूएट करे परफॉर्मेंस एक एम्प्लॉय की और वो किस तरह मोटिवेटेड हो. तो बेसिकली सबसे पहले रेटर से पहले आती हैं कि रेटिंग एरर्स, टाइप्स ऑफ रेटिंग एरर्स, कि एक रेटर जब एवेल्यूएट कर रहा होता है तो उनमें दो तरह की एरर्स आ सकती हैं, एक इंटेंशनल एरर्स और एक अनइंटेंशनल एरर्स. इंटेंशनल एरर्स हम पहले लास्ट चैप्टर में भी डिस्कस कर चुके हैं. रेटिंग इन्फ्लेशन, बेसिकली सबको हाई मार्क करना, ज़्यादा जो है उनकी परफॉर्मेंसेस को बढ़ा चढ़ा के बताना. या दूसरा रेटिंग डिफ्लेशन, या जो है हम सिवियरिटी की बात करते हैं कि हम सबकी परफॉर्मेंसेस को कम दिखाएं, कि मैं बींग एज अ रेटर मैं सबकी परफॉर्मेंसेस को लो मार्क करता जाऊं. और इसी में एक दूसरी एरर भी आती है, सेंट्रल ऑफ टेंडेंसी, कि बेसिकली मैं एवरेज मार्क करूँ सबको, जिनको भी जिन जिन की परफॉर्मेंसेस को मेरे पास जो है असाइन किया गया है, बींग एज अ रेटर मैं क्या करूँ, एक एवरेज जो है सबको मार्क करता जाऊँ. तो बेसिकली ये इंटेंशनल एरर्स हैं. उनके बाद अनइंटेंशनल एरर्स, बेसिकली ड्यू टू कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ वर्क्स अनइंटेंशनल, आप आपकी कोई इंटेंशन नहीं होती एरर करने की पर आप एरर कर जाते हैं. तो इंशाल्लाह इसको जो है हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे इन एरर्स को, और किस तरह जो है रेटर्स की ट्रेनिंग करवाई जाए, उनको मोटिवेट किया जाए कि वो इफेक्टिवली एवेल्यूएट करें जो है एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंसेस को. तो ये था इस चैप्टर का सेकंड पार्ट. इंशाल्लाह थर्ड पार्ट हम जो है नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे. थैंक यू. स्टे ब्लेस्ड.